નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન માં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ 7 વિષય હિન્દી ના પાઠ 6 ના સાધ્ય સોલ્યુશન વિષયની સંપૂર્ણ ચર્ચા કરીશું જો ચેનલ માં નવા હોય તો ચેનલ ને સબસ્ક્રાઇબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન 1 નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીએ તેમાં પહેલો માલવજી શિવાજી का वध करने के कौन से दो कारण बताए थे मालव जी शिवाजी का वध करने के लिए दो कारण बताए थे पहला कारण बताया था कि युद्ध में उसके पिता की मृत्यु हो जाने के बाद उन्होंने उसके परिवार के भरण पोषण के बारे में नहीं सोचा था और परवाह नहीं की थी दूसरा कारण मालव जी ने यह बताया था कि धन के अभाव में वह और उनकी माता भूखे मर रहे थे और उसी समय एक सैनिक ने उसे शिवाजी की हत्या करने पर धन देने की लालच दिया था और मालव जी इसी लालच में पढ़कर उस सैनिक की बातों में आया मालव जी ने शिवाजी का वध करने के यहाँ दो कारण दिए थे बीजू कष्ट होने पर भी मालव जी शिवाजी के पास क्यों नहीं गए मालव जी के पिताजी शिवाजी की सेना में सिपाही थे युद्ध में लड़ते हुए पिताजी शहीद हुए थे मालव जी यह मानते थे कि उनको कष्ट होने शिला के पास जाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि तो जिस वीर सैनिक ने देश की रक्षा के लिए अपने प्राण त्याग दिए हो उसके परिवार के पालन पोषण की चिंता करना राजा का कर्तव्य था उसी सोच के कारण कष्ट होने पर भी मालव जी शिवाजी के पास नहीं गए

करने की भीख मांगी चौथो शिवाजी बालक की परीक्षा लेने के बाद क्या करना चाहते थे शिवाजी बालक की परीक्षा लेने के बाद उसे मृत्युदंड से मुक्त कर अपनी सेना में भर्ती करना चाहते थे प्रश्न बे निम्नलिखित उक्ति कौन किसे कहता है लिखिए पहलो जब तुम्हें इतना कष्ट था तब तुम मेरे पास क्यों नहीं आए शिवाजी मालव से कहते हैं बीजू मरने से पहले मैं अपने पूजनीय माता का एक बार दर्शन करना चाहता हूँ जवाब अवश्य मालव शिवाजी से कहते हैं त्रिजू मैं तो इसकी वीरता और साहस पर मुग्ध हूँ जवाब अवश्य तानाजी शिवाजी से कहते हैं चौथो तुम्हारे जैसा सेना नये पर भारत का गर्व करती है शिवाजी तानाजी से कहते हैं। महाराज एक बालक आपसे मिलना चाहता है दरबान शिवाजी से कहता है छठो मैं तुमसे यही आशा करता हूँ जवाब आज शिवाजी मालव जी से कहते हैं। प्रश्न त्रन निम्नलिखित परिच्छेद का मातृभाषा में अनुवादन कीजिए पुत्र जिस प्रकार तुम अपनी माता के दुख से दुखी होकर व्याकुल हो रहे हो उसी प्रकार मैं भी दुखी हूँ रात दिन मैं इसी चिंता में रहता हूँ कि किस प्रकार भारत माता का दुख दूर कर सकूं। महाराज यह शरीर आपका है मैं प्रतिज्ञा करता हूँ कि जब तक इस शरीर में जान है मैं कभी मातृभूमि की सेवा से पीछे न हटूंगा

उदाहरण आधारित नीचे दिए गए शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए उदाहरण छोड़कर अपना बापू लगे काम आटा तो वाक्य बनसे बापू अपना काम छोड़कर आटा पिसने लगे पहलो देखते दृष्टि से प्रेम शिवाजी और उसकी रहे तो वाक्य से शिवाजी उसकी ओर प्रेम दृष्टि से देखते रहे बीजो बात सत्य है जो उसे अवश्य बता मैं दूंगा तो वाक्य सत्य है उसे मैं अवश्य बता दूंगा त्रीजो क्या तुम्हारे फिर मन में बात थी तो वाक्य से फिर तुम्हारे मन में क्या बात थी चौथो प्राण न्योछावर अपने देश के लिए रक्षा में उन्होंने कर दिए उन्होंने देश की रक्षा के लिए अपने प्राण न्योछावर कर दिए प्रश्न निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण छांटकर कर उनके भेद लिखिए पहलू परिश्रमी छात्र कभी असफल नहीं होते तो विशेषण बनसे परिश्रमी गुणवाचक विशेषण बीजो અબ્દુલ બીસ કિલો આટા લાયા તો વિશેષણ બનશે પરિમાણ વાચક વિશેષણ ત્રીજો રામને પાંચ મીટર કપડા પાંચ મીટર વિશેષણ પરિમાણ વાચક વિશેષણ ચોથું પચીસ છાત્રો સહી ઉત્તર દીએ પચીસ સંખ્યાવાચક વિશેષણ સહી ગુણવાચક વિશેષણ પાંચમું દીપાવલી પર હમને બહુ મીઠાઈ ખરીદી બહુ પરિમાણ વાચક વિશેષણ છઠું રેશમા કે પાસ તીન કિતાબેન સંખ્યાવાચક વિશેષણ સાતમું કુછ લડકે બગીચે મે ખેલ રહે હે તો વિશેષણ બનશે કુછ અનિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણ આઠમું माँ ने चाय में थोड़ा दूध डाला थोड़ा परिमाण वाचक विशेषण नव वे लड़के शोर मचा रहे हैं वे सार्वनामिक विशेषण दसव आप किस आदमी की बात कर रहे थे किस सर्वनामिक विशेषण थैंक यू